I love doing action films. It's my favorite genre. And how difficult was it? I like such films. They're realistic, no? So real action na maza aata hai. And a very handsome villain at that. I think the kick is in the transformation for any actor. My attempt always is to do movies of different genres. And ultimately, it's about storytelling. So when they told me about the story and the movie, I saw the original. I was completely kicked to do this. And I've never tried this before. So, and I think it was all worth it. So when I saw it on screen for the first time, I think a lot of people came out of the movie and said, was that you? I can't see any similarity between you and the on screen. So I think that's an actor's job done. So. Yeah, that's a good question. Everyone asks me that. Actually, I love languages. English is not my first language. I'm from Brazil, so Portuguese is my first language. Apart from English and Hindi, I speak Hindi fluently. The reason that I'm choosing to speak in English today is because I'm more comfortable expressing myself. In Hindi, it takes a lot of time to me to deliver. So it will take a lot of patience from you guys. Why do I think you don't have time and patience right now? So yeah. So today I've chosen to speak to you guys in English. But yeah, I can speak in Hindi. I deliver all my dialects. Apart from English and Hindi, I speak other four languages. And I love languages, and Hindi is my favorite language because it helps me a lot with my diction. I find it to be a beautiful language, and I just loved delivering my dialogues. I made sure that I delivered it correctly, all the words, and Shekhar G made sure as well, because we wanted it to be perfect. We made it with so much love and so much dedication, and we just wanted it to be perfect. We just wanted it to be as we dream it of. And it was never, I think challenge, they were made to be overcome. So it was never a difficulty. It was always something that I wanted to do because it makes me grow. And it was wonderful. And it's been wonderful to be part of it. Well, why do you think I'm here today? Would you like to Hi. Take him on as your secretary once more? And to answer your question, it feels great. Hi, Shikha from Network 18. Shikha, one second. I want to add to that question because as my first woman producer that I have worked under, absolutely meticulous in the planning, whether it was during the shooting, during the promotion event. And I also want to take the opportunity to thank you, Shaina, for believing in me for this film. Because she had a lot of choices, but yes. To ask somebody from down south to come and do this role, thank you, Shaina, so much. And just one more thing that I always say whenever people ask me about the barriers when it comes to the language, I believe that art speaks no language. So when it comes to art, we speak emotions. So when we are in front of the camera, we speak our heart. So independently, if we speak English, Portuguese, Hindi, I'm speaking my heart. I'm speaking from my heart. So I don't think it matters much if my language is Portuguese, if it's English. Like, I'm speaking from inside, truly my feelings. So I think that's what matters the most. मैं श्याम कौशल जी और सोहेल सेन जी को स्टेज पे बुलाना चाहूँगी, since it's an action film और हमने गाना भी दिखाया है. So please, can we have you on stage? बहुत अच्छा लगा और जैसे मैंने कहा कि इसमें सब कुछ है. देर इज़ एक्शन, देर इज़ इमोशंस, देर इज़ और इट्स वेरी रियलिस्टिक एंड दैट्स व्हाट आई थिंक टच इज़ अ कॉर्ड नाउडेज बिकॉज द कंटेंट हैज़ टू बी किंग एंड आई थिंक देर इज़ अ लॉट ऑफ कंटेंट इन दिस मूवी. शिखा, या माधुरी जी, हम आपसे जानना चाहेंगे, आप लाखों करोड़ों दिलों की धड़कन है, फैंस आपको देखकर वैलेंटाइन बनाते हैं. वैलेंटाइन वीक चल रहा है और कल वैलेंटाइन डे है, तो डॉक्टर नैने से किस तरह का सरप्राइज मिलता है और किस तरीके का वैलेंटाइन की उम्मीद करती हैं? हमारे लिए एवरी डे इज वैलेंटाइंस डे, लेकिन फिर भी कुछ तो एक दिन का इंतजार नहीं करते. आई थिंक एवरी डे वी आर डूइंग थिंग्स फॉर ईच अदर.
लेकिन या ये दिन है जो सेलिब्रेट होता है, लोग कार्ड्स देते हैं, रोज़ देते हैं. इट्स जस्ट अ डे टू सेलिब्रेट लव, एनी काइंड ऑफ लव. मतलब माता पिता के लिए भी लव होता है, वो तो रोज़ ही होता है. मैं अपने बच्चों को कहती हूँ एवरी डे शुड बी मदर एंड फादर डे. And for me also it's the same for my mom, dad, for my mother-in-law, father-in-law. I think it's just a day of love, or you just celebrate love that this today, you know. लेकिन कोई ऐसा गिफ्ट है कभी वैलेंटाइन पे आप मिला हो जो अभी तक याद है? और जानना चाहेंगे आपसे कि हम स्क्रीन पे आपको देखते हैं तो आप बहुत रोमांटिक लगती हैं आपके फैंस को, लेकिन रियल लाइफ में डॉक्टर नेने कितने रोमांटिक हैं? Yeah, he's very romantic. ये जो happiness है मेरे face पे उसकी वजह से है. माधुरी मैम, how would you like your son to be launched? अरे बाप रे, पता नहीं उसे launch होना है कि नहीं. जबरदस्ती launch नहीं करना है मुझे. I don't know what he's going to do. I think बच्चों के लिए my feeling is जो उनका passion है उसमें वो जो करना चाहे करें, because once you're passionate about something or you do what you love, आप कभी भी ऐसा नहीं कहेंगे मैं काम पे जा रहा हूँ, बिकॉज एवरी डे विल बी अ प्लेजर टू गेट अप एंड डू समथिंग यू लव. तो मैं उनके लिए वही चाहूँगी, दोनों बच्चों के लिए जो उनको पसंद है वही वो करें. माधुरी जी, एक और सवाल, बच्चों की बात हो रही है तो अभी बोर्ड्स के एग्ज़ाम्स आने वाले हैं, क्या कुछ टिप्स देना चाहेंगी, क्योंकि आपके भी बच्चे हैं और बहुत सारे बच्चे बहुत प्रेशर में रहते हैं जब एग्ज़ाम्स आते हैं तो? अरे बाप रे, मुझे टेंशन आ गया अभी. मैं सोच रही हूँ मेरे बेटे की अभी, यस ही हैज़ अ टेस्ट, ही हैज़ एन एग्ज़ाम, क्यों टेंशन दे रहे हैं आज? आई थिंक बच्चों को भी टेंशन मत दीजिए ज़्यादा, प्यार से उन्हें पढ़ाइए. यू नो, बच्चे शुड बी टॉट टू लर्न टू लर्न. मतलब उन्हें सिखाना चाहिए कि कैसे पढ़ना है, और ये नहीं कि यू नो 2+2=4, सभी को पता है, लेकिन उसमें मज़े से वो कैसे सीख सकते हैं उसी चीज़ को. आई थिंक दैट्स व्हाट वी शुड लुक फॉर. और जस्ट रिलैक्स, बच्चों को भी ज़्यादा प्रेशर ना डालें. जस्ट टॉक टू देम, जैसे मैंने कहा, जो उनके, क्योंकि हर एक बच्चे की टैलेंट अलग होती है, यू नो, और उस टैलेंट को आप रिकग्नाइज कीजिए, यही कहूँगी. श्याम जी, हमने एक्टर्स और विलन से तो सुन लिया, उन्होंने क्या कुछ प्रिपरेशंस की थी अपने एक्शंस के लिए. आपने क्या कुछ स्पेशल टिप्स दिए थे, किस तरीके से इन्हें प्रिपेयर करवाया था, अपार्ट फ्रॉम फिजिकल थिंग, मेंटली कैसे प्रिपेयर करवाया था? आई थिंक मेरा क्या प्रोसेस होता है कि मेरे को कहानी और करेक्टर गाइड करते हैं कि इस फिल्म में एक्शन कैसा होना चाहिए. जैसा जो इसकी कहानी थी, बहुत ही ग्राउंडेड, एक ऑर्गेनिक उसी जगह पे प्लेस थी, तो कहानी और करेक्टर्स ऑटोमेटिकली स्टार्टेड गाइडिंग मी कि इसमें एक्शन जो है इस तरह का होना चाहिए, जहाँ पे शूट करना चाहिए. फिर डायरेक्टर इज देयर टू गाइड अस दिस थिंग. और फिर क्या होता है कि हम लोग एज ए टेक्नीशियन, हम लोग जो भी सोचते हैं या कंसीव करते हैं, फाइनली इट इज़ द एक्टर्स विच ब्रिंग इट टू द स्क्रीन. जो लोगों तक पहुंचता है वो उनके थ्रू पहुंचता है. तो आई थिंक अगर हम लोगों ने कुछ सोचा है, लेकिन उनका क्रेडिट जाता है एक्टरों की मेहनत को, जिन्होंने उनको स्क्रीन तक इतनी कन्विंसिंगली पहुँचाया इन्होंने. एंड दे रियली वर्क सो हार्ड ऑन इट, एंड यू कैन सी इट ऑन द स्क्रीन. ऑफकोर्स. हाय करण, हाय. फर्स्ट ऑल कॉन्ग्रेचुलेशन, काफ़ी खास नज़र आ रहा है, काफ़ी खास. तो देखा जाए तो आपने करीबी से देखा है इंडस्ट्री को, और आज जिस तरह की फिल्में आ रही हैं, जिस तरह के आज एक्टर हैं, कितने प्रिपेयर मानते हैं खुद को, और क्या कुछ तैयारियां आपने की हुई है पर्सनली आज की फिल्मों या एक्टर का बीट करने के लिए, अगर देखा जाए तो? एक सेकंड ना, पहले पहले मॉम को देखते दो यार, कहा है, मुझे नज़र नहीं आ रही मॉम. अच्छा, वहाँ पर आपके प्रेयर्स के विदाउट हम यहाँ नहीं होते. लव यू मॉम. हाँ जी सर, हाँ जी. आप क्या आपने कुछ पूछा आपने मुझसे ना अभी, जो आज के दौर में जो फिल्में आ रही हैं, जो एक्टर्स हैं, जिस तरह प्रिपेयर हैं या तैयार हैं, उस क्या कुछ तैयारियां आपने की हैं बतौर एक्टर? जैसे कि मैं और अभी गणेश, हम दोनों बात कर रहे थे, हम पहले ही चले गए थे बनारस अपना ये वर्कशॉप के लिए. एंड काफ़ी होटलों में, ढाबों में हमने विजिट किया, वहाँ के मतलब वहाँ के जो वहाँ के लड़के, उनकी बॉडी लैंग्वेज समझने के लिए उनसे इंटरेक्ट भी किया. और वो क्या, वो बिक्रम ऑटो में बहुत घूमे हम. अपना लैंग्वेज कोच, ये हमारे जो यहाँ पर बैठे हुए हैं समर जी, ये भी वहाँ से ही हैं, बनारस कानपुर से ही हैं हमारे लैंग्वेज. तो हाँ, इनके साथ साथ हम इनका एकदम जो बात करने का जो अंदाज है वो उधर से ही है, कानपुर से. तो इन्होंने भी हमारी मदद की इसमें. तो या करण और गणेश, आप लोग स्क्रीन पे तो एक दूसरे के अगेंस्ट खड़े हैं, एक दूसरे से लड़ रहे हैं, ऑफ स्क्रीन सेट्स पे कैसे रहते थे, अपार्ट फ्रॉम प्रिपरेशन टाइम, कैसी थी आपकी केमिस्ट्री? वही मैंने कहा कि श्याम जी को बहुत डिफिकल्टी फेस करनी पड़ी इसमें,
तो हमेशा वो हम आके सुबह ये कहते थे अभी बहुत प्यार व्यार होगा हो गया अभी थोड़ा घुस जाओ कैरेक्टर में. तो एक्चुअली दोस्त बन गए थे हम लोग और वो शूटिंग के दौरान वो जो वो एक टशन एक खुलनेस है ना वो लेवल पे नहीं आ रहा था जो श्याम जी. अच्छा तो दोस्ती तोड़वानी पड़ी. नहीं तो हम बात कर रहे थे तो हम डैनियल डे लुइस के बारे में बात कर रहे थे तो गैंग्स ऑफ न्यूयॉर्क में उन्होंने ऐसा कुछ किया था कि वो लियोनार्डो डिकैप्रियो से मिलते ही नहीं थे. तो मैंने कुन्नू से बोला कुन्नू दोस्ती एक तरफ चार पाँच दिन बात ही नहीं करते ये प्रोसेस ट्राई करते हैं. तो प्रोसेस हमेशा इवॉल्व होता है तो एक एक फिक्स प्रोसेस नहीं होता है हर पिक्चर के लिए क्योंकि एक ऑर्गेनिक चीज़ है और वो वर्कआउट हो गई. बढ़िया वर्कआउट हो गया इसलिए तो पंच खाया मैंने आपसे वो उनके ढाई किलो का हाथ जो देखा आपने ट्रेलर मुझे पूछना ढाई किलो से ज्यादा पड़ा इनके इनके सर पे पड़ा ज्यादा ही है कुन्नू. शेखर जी इधर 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 आपके राइट में. या सो यू नो सिंस इट्स अ रीमेक हम सब जानते हैं और ओरिजिनल में धनुष ने काम किया था तो करण कितना टक्कर दे पाए एज कम्पेयर टू और कितने खरे उतर पाए से अगर कंपेयर की जाए तो. I saw the film Polla Dhawan by Vetrimaran. It was a very realistic film and very grounded film. When I met him, I told him, Karan, how would you shoot the film? I mean, that was, Dhanush looks like a very matlab chawl mein se. But those are chikna hai. That's the first question I asked him. Then we had to make the film. And then he really worked on the character because he lived with the character for so long time. He called me, said, I want to do this film. Then we, while writing the script, we made 8 versions. Like, while scripting the film, we took the family background in such a way, Guddu Shukla, he hails from a typical Brahmin community. So generally in Brahmin community, people are very fair in complexion. So we sort of that, you know, okay, fine, let's bring that as a background. Then he worked very hard to, you know, yes, we fit him into that bill. Later, all the news sources about the film and all the jo Guddu Shukla ka characterization hai ki wo matlab careless rehta hai, I mean galiyon mein ghoomta hai, kahin bhi baith gaya tha, all these things he went there practically un log ke sath baith ke unhone time bitaya hai and he got into the character. When you see the film, when you see his, I mean you wouldn't believe that he's the character. He played such a really realistic character. See, rang mein physical characterization is one thing, but once you get into the characterization, you will see real Guddu Shukla. So he really, we are very happy. And when it comes to the Hindi audiences, because we also watch Hollywood films, European cinema, Hindi cinema, sort of, then when it comes to Hindi audiences, we made script mein aise changes kiya ki it suits the Hindi sensibilities of the Hindi audiences. So that way, Karana suits this character the best. I'm sure about it. 100% sure about it. Absolutely. Thank you, sir. Madhuri ma'am, you know, ye is saal ka sabse charchit show Big Boss raha hai. Aap se jaanna chahenge ki कभी अंदर जाना चाहेंगी घर के अंदर. मैं अभी फिलहाल यहाँ ये सब बॉसेस जो हैं मेरे यहाँ पे और वो जो उनके साथ बैठी हुई हूँ और मज़ा यहाँ ले रही हूँ मतलब इसकी बात करते हैं आज. हाय शेखर सर. हाय हाय सर. या सो सर अभी रीमेक की बात हो रही थी. हमने अक्सर देखा है कि रीजनल फिल्मों की रीमेक हिंदी में होती है तो कहीं ना कहीं ऐसा नहीं लगता बतौर फिल्म मेकर की जो हिंदी फिल्म मेकर हैं कहीं ना कहीं रिस्क लेने से डरते हैं इस वजह से वो साउथ फिल्मों या रीजनल फिल्मों की रीमेक करते हैं. ना ऐसा कुछ नहीं है. देयर आर वेरी गुड फिल्म्स बीइंग मेड इन बॉलीवुड वेरी गुड फिल्म्स ओरिजिनल कंटेंट. थिंग इज दैट सी फिल्म मेकिंग इज आई डोंट टोटली से इट्स बिजनेस इट्स आर्ट कम बिजनेस है. सो व्हाट हैपेंस इज व्हेन समथिंग इज प्रूव्ड इट इज ईजी फॉर अ बिजनेसमैन टू कन्वर्ट इनटू एन आर्ट एज सिंपल एज दैट. So most of the people in Bollywood, they make films, they agar achhi films kama bhi kahan aise nahi ki wo hit ho gaya usliye bana rahe. Wo hit hua because content was hit hua. See, we Asians or more precisely Indians, we all have same emotions despite the fact that we are divided geographically. So aisa nahi ki Bollywood aise hi uthate hain. Content was acha hai ya bana rahe, there's no problem in making it. Thank you sir. Thank you sir. सुहेल म्यूजिक की अगर बात करें जब आपको स्क्रिप्ट बताई थी किस तरीके से आपने काम किया. गुड इवनिंग एवरीवन. फर्स्ट ऑफ ऑल तो कांग्रेचुलेशंस करण एंड थैंक्स मरीजान. थैंक यू. ही इज लाइक अ ब्रदर टू मी. एंड जब बात चल रही थी कि गन्स ऑफ बनारस करके
पिक्चर बनाई जा रही है एंड उसका बैकड्रॉप बनारस है. सो आई वॉज वेरी एक्साइटेड बिकॉज आज के जो टाइम में जो गाने बनते हैं वो ज़्यादातर के इलेक्ट्रॉनिक म्यूज़िक बहुत होता है. सो दिस वॉज वन ऑफ दोज मूवीज़ के जहाँ वी गॉट द अपॉर्चुनिटी टू क्रिएट इंडियन इंस्ट्रूमेंट्स के साथ म्यूज़िक बनाना, और वो आजकल बहुत कम हो रहा है. तो ये एक बहुत एक्साइटिंग फिल्म रही टू क्रिएट म्यूज़िक. एंड जैसे कहते हैं ना, कॉम्पोजिशन और लिरिक्स ये दोनों हैज़ टू गो हैंड इन हैंड. तो मेरे साथ वन ऑफ द लेजेंड्स यहाँ हैं, समीर रंजन जी. आई वुड लाइक टू कॉल हिम ऑन स्टेज. एंड द एंटायर टीम ऑफ गन्स ऑफ बनारस हैज़ बीन लाइक अ फैमिली. वेदर इट्स शाइना, करण, शेखर, रिकू जी, अशोक जी, तो हमेशा यही रहा है कि दैट दे नेवर टोल्ड मी के हिट गाना बनाना है. इट वॉज ऑलवेज व्हाट इज ट्रू टू द स्क्रिप्ट. और लकीली हम सब एक ही यूज टू बी ऑन द सेम पेज वाइल क्रिएटिंग द सॉन्ग्स. एंड ट्रेलर में भी आप गाने सुन रहे हैं. तो ऑन एंड ऑल इट वॉज अ ग्रेट एक्सपीरियंस. इन फैक्ट वी यूज टू ओके द सॉन्ग एंड ही यूज टू से मेरे को थोड़ा सा और टाइम दो, मुझे और कुछ करने दो. तो हम छोड़ देते थे बट ही यूज्ड टू से नहीं नहीं मेरे को बस थोड़ा सा और कुछ और कुछ और कुछ और करते करते ही हैज मेड द म्यूजिक. द म्यूजिक इज अमेजिंग. ट्रूली इट इज. गाइस, लास्ट टू क्वेश्चंस के लिए वक्त है हमारे पास, तो अगर आपके पास कोई सवाल है आप पूछ सकते हैं. My mom is a very, very talented writer, and she has not contributed in this film in terms of writing, but she is writing something very special for Karan, which is going to be out very soon. That's all done, guys. थैंक यू सो मच. आप लोग वक्त निकाल कर यहाँ पर आए, और ज़रूर जाके घर पे एक बार दोबारा से ट्रेलर देखिएगा. आई होप ये ट्रेलर भी एक नया रिकॉर्ड बनाए. थैंक यू सो मच.